I saw a dream 3 years ago, and my boyfriend and family finally fulfilled it for me. We were young and we were free and running, never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love. Birthday vlog 2. We have left for Lonavala. It's going to take us around 3 hours. Papa actually knows the way and wo piche chhoot gaye. So we're trying to let him go ahead, but it's difficult, yaar. So traffic hai, checking hai, ghat hai. We're in the middle of clouds right now. Like the clouds have literally come down. So we're in different outfits now because we went to waterfall mein nahane gaye the. It was one of the best feelings ever. Didn't take the camera because I knew I wanted to just be there. Mummy ne kuch kuch videos liye because she didn't come jitna deep hum gaye the. But kya maze aaye. So now we're having garam garam bhutta and bhajiya and chai. Oh, itne sare bandar hai. Take you also? Oh. Oh my god. Okay. So we're in our machan. Like we're just going. There is a cutie and this is the one. So first the bridge comes and I'm gonna run up it. And then it's up a viewpoint. This is heavy. Do you wanna give them the tour? Yeah. You give them the living room tour, I'll give them the room tours. In this room you've got me and Prince. So the living room, dining room, and one of the three rooms is attached over here. You can see the minor details like a vintage clock. And this entrance goes to the bottom room. This is the place where you can enjoy the view. Just ring the bell, have a coffee and enjoy the view. This is my favorite part. Basically you can see everything. The speciality of this room is it's built on one tree. So, you know, ek tree pe teen room hai, living room hai, kitchen hai, you know, everything is basically it's all a eco-friendly property. So, you know, you can just close this whenever you feel like there's too much of air. We have also been informed actually that insects aayenge raat ko. So, raat ko confusion hai, but at the moment we are keeping this open and enjoying the cold breeze. And this is the perfect time to come. Yeah. Because neither there are a lot of rains, but at the same time there is very, very soothing winds going on. And this is the room. Ooh, there's some decoration. Yep. And this is the sofa for that room. And you can see the details. So this is a natural tree. It's not something which is artificial in here. And this is the torch. Because it's an eco-friendly property, so there will be a lot of darkness after 6:30. So if you want to go have a round around the property, have this torch. Look at the minor details. See this? This is an eco-friendly pencil. This is the restroom. Quite humongous, I will say. I'm coming here for the first time. I cannot believe that it's built on one tree actually. Yeah. Nah. You did? Yeah. Wow. So it's beautiful. Wow. I don't think we'll come out of this restroom soon. I'm gonna spend at least an hour over here. Yeah. Okay. This restroom is big, as big as a room. Small. Oh! My kapde jama dungi isme. With the godrej, so you can keep precious belongings, whatever you have. In my case, I'll keep video with it. That was cute. So this is the dining area. The speciality of this is there are three balconies on just one level. Yeah. So there are three levels. This is level 1, or you can say this is level 0. Yeah. There is basement, that is level minus 1. Yeah. And there is level plus 1. Yeah. So this is level 0, this is the biggest of all of them. And this has like
three balconies. So basically, this is like a complete 180 degrees view, as you can see. This view and the previously where we had been was that, and similar we have one more balcony over there. So there are three views covering the entire 180 degrees, and over there we have the tree on which the entire, we can say, tree house is built. बहुत अच्छी हवा आ रही है, ठंडी ठंडी सी, बट नॉट अनबेरेबल ठंडी, प्लेजेंट ठंडी. कम, लेट मी टेक देम टू रूम नंबर वन. तो दिस इज ऑन प्लस वन फ्लोर. दिस इज अ लॉफ्ट रूम. So this is a plus one room what we're talking about. The room is not that big as the level zero, but this is like a private area. This is something if you want to put shades on, you know, if you want to have a deep sleep. Very simple and beautifully made. And as you can see, it's a 180 degree view property. So we are pretty sure after this video, a lot of people will be coming over here. It's very, very beautifully made. So let's give it to the main vlogger. Let's see how she does. Now we're going to the hanging room. Hanging room? Yeah, this is called the hanging room. It's what the person. Why is it called hanging room? Because it's like, it's at the bottom. So the upper part is not at the bottom? This is a bedroom, but it also has. See, a study. I told you. Yeah. You usually don't need an AC, but we have got some special guest, Haley's parents, who love an AC. Father, he loves AC. Mother does not love AC. This is going to be a good war. But there's a really cool storage area here. If you lift it, then you can store your belongings over yeah, here. Yeah, we can hide a person over here. And you can make it, no, not for hide and seek. And then there's a study table here. But I don't think so. This is going to be used yeah, a lot. I'm saying there is absolutely no network here. But there's yeah, a really good thing, like this mosquito net. You can keep the window open, but you can keep the net closed so that you can have fresh natural air but keep the insects away. Our birthday girl. We'll sit and just look at our background. Seriously, it doesn't look like we have a mirror with, you yeah, know, at back. It feels like you're standing just on that branch, actually. Yeah. It's that good. So yeah, I'll just sit and reply to everyone's birthday wishes, and then for the evening we'll go for a walk or cycling. Oh, we are going in an hour, actually. Yeah. मेडिसिन कर रहे तो उनको डिस्टर्ब कर दिया. तो अभी हम लूडो खेल रहे हैं. डिनर करके आ गए. एकदम फॉगी रास्ता था, तो हमने वीडियो क्लिप लिए. वी शो यू. बर्थडे केक काटेंगे वापस. हैप्पी बर्थडे टू यू. वी वर इनविंसिबल हेडिंग फॉर द स्काई बिफोर वी स्टार्टेड फॉलिंग. Good morning, it's 27th of June, the next day, but there's nothing like a birthday because it still feels like we're celebrating, we're all having fun. Can't believe this is real behind us. Main itna bhar, main mera Dyson leke aayi. For the first time I ever carried the Dyson. I've never taken it out of home before, thinking I want to look like I want to be my best, I want to really step it up, and I carried like my whole makeup pouch. But it's my first time coming in a place like this, so मन ही नहीं हो रहा कि मैं एक second भी डालू to get ready. So, but I think basic necessities करना चाहिए. Like I need to brush and I need to just wash my face once and moisturize. That's about it. क्योंकि skin थोड़ी फट रही है. It's a little cold here compared to Mumbai. तो literally काफ़ी cold compared to Mumbai. बहुत मज़े आ रहा है. पर कल रात को there was so much fog. कुमार और मैं भी पेस्टल पहन के ट्विन कर रहे हैं. इट्स आर बेबी द ब्रांड, तो साथ में आज सेलिब्रेट तो करेंगे यार ट्विन करके. वी हैड ब्रेकफास्ट. ब्रेकफास्ट अच्छा था, बुफे था, पर जस्ट अ नॉर्मल जो पोहा इडली डोसा वगैरह होता है, द यूजुअल. एंड नाउ वी गोइंग टू गो ऑन अ वॉक. फिर आके देखते क्या करना है. पर आज वी डिसाइडेड टू जस्ट एंजॉय द प्रॉपर्टी. राइट नाउ आई एम इन द हैंगिंग रूम और यहाँ से व्यू देखो. ये एक्चुअल क्लाउड्स है, ये इतने नीचे आ गए. एंड ये सब जो फॉगी फॉगी है, ये भी क्लाउड्स है. दीज आर एक्चुअल क्लाउड्स. तो वी आर एक्चुअली इन द मिडल ऑफ अ क्लाउड. कल रात को भी क्लाउड पूरा नीचे आ गया था. दिस रियल एक्सपीरियंस, आई एम टेलिंग यू. चलो फ्रेशन अप हो जाता है. आई कांट टेक अ सिंगल डे ऑफ लीव फ्रॉम द प्लेसेस. लिटरली इवन इफ इट्स माई ओन वेडिंग डे, आई कांट नॉट वेयर देम. सो इट्स टाइम फॉर टेकिंग केयर ऑफ दिस. We go again, it's no surprise. Cause we know
शॉर्ट्स चेंज कर देती हूँ, बट द गुड थिंग इज़ इन द वॉश बेसिन में भी गर्म पानी आ रहा है तो ऐसा आलस नहीं आ रहा मुंह धोने को या जस्ट हाथ धोने को, नहीं तो ठंडी में बहुत तकलीफ होती है. बट आई कैरीड माय होली ग्रेल्स द दर्मावीव फेस वॉश एंड द न्यूट्रीडम विटामिन ई मॉइस्चराइजिंग लोशन बिकॉज दे वर्क अंडर मेकअप ऑल्सो विदाउट मेकअप ऑल्सो. तो मुझे तैयार होने का मन आज भी नहीं है, बट आई एम स्टिल जस्ट गोना यूज दीज ओनली कि आई डोंट वॉन्ट माई स्किन टू सफर. बट आई एम होपिंग इधर से मेरी स्किन और बहुत अच्छी होकर जाएगी बिकॉज द प्योरिटी ऑफ द एयर हेयर इज. फिर ये वेदर चेंज भी काफ़ी प्रोमिनेंट है, लाइक मुंबई इज इन दैट हॉट बट कम्पेयर टू मचान तो काफ़ी गर्म है. सो आई नो दैट दिस विल प्रोटेक्ट मी फ्रॉम द वेदर चेंज. प्लस इट्स लाइक ये एक चीज़ लगाते से ऐसा लगता है कि पूरा एलैबोरेट स्किन केयर हो गया, लाइक इट सफिसेस द नीड्स. कैसा लगता है कि पूरा रूटीन ही कर लिया हो. Now that I'm feeling a little warm, moisturized करके I'm thinking कि एक बार leggings change करके देखती हूँ into shorts to see if I can enjoy the cold air. ठीक है, let's change. अभी हम board games खेलेंगे. ये जो पीछे देख रहे हो ये मोटी लड़की है, इसको हम नहीं जानते हैं. ऐसे कैसे नहीं जानते? अभी introduction करा लेते हैं. हम हीली वेट है, तुम्हारा नाम हमको पता, हमने वो स्टॉप कर चुके सब जगह. सब जगह नहीं. मम्मी पापा को पूछूंगा एक्सपीरियंस कैसा रहा, वाटरफॉल का एक्सपीरियंस पूछ, मचान का एक्सपीरियंस पूछ. वाटरफॉल का तो बहुत ही गंदा था. आई वांट दिस रिकॉर्ड. वाटरफॉल का तो बहुत ही गंदा था, मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद. लेकिन मजबूरी थी इन लोगों के साथ रहना मेरे बहुत. जैसे आप देख सकते हो हमारे घर पे महिलाओं का पगड़ा भारी है. मर्द लोग ऐसे चुप बैठे रहते हैं, कुछ नहीं कर सकते. अब जो अहंकार वाली टीम है वो जीत के पहले ही मीठा मुंह कर करके खेल रहे हैं, ये और ये इंसान. और जो एकदम शक्तिशाली टीम है, हम दोनों, हम सिर्फ हमारे कर्म से दिखाते हैं. हमारे एक्शंस देखो, हमारी दो गोटी खुली, तीन गोटी खुली है, इनकी एक ही खुली है. ओहो, चौथी खुली है हमारी, चौथी. अरे यार, बस we only have to put this one in. एक stop. ओहो, अभी तो हम जीत गए. अभी तो देना बाकी है ना तेरी. पांच अंदर, पांच हम लोग नहीं. ये तो लंच के लिए हम सब लस्सी और सैंडविचेस खा रहे हैं. बस अभी शाम की चाय का प्रोग्राम क्योंकि इट्स रेनिंग, और अच्छे से बारिश हो रही है. अब हम खेलेंगे डॉबल. नो चीटिंग अलाउड, ओके एनीबॉडी. शाम को हम छोटू से वॉक पे गए टू गेट सम ग्रोसरीज क्योंकि द फूड सिचुएशन हियर इज थोड़ा अनसर्टेन. तो हमको थोड़ा ब्रेड वेड चाहिए था चाय के साथ खाने को. बट वॉकिंग जाते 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 इट वॉज वेरी फार एंड कीचड़ बहुत थी. तो वी जस्ट केम बैक, टुक द कार एंड वेंट. और हम ऐसे मस्त रस्ते पे गए ना, बहुत सुंदर था. फॉरगॉट टू टेक अ वीडियो, बट इट वॉज वेरी ब्यूटीफुल. होपफुली कल वापस जाएंगे उधर से. अभी तो पत्ते बांटे जा रहे हैं. आज का प्लान है कि मोस्टली बस हम गेम्स खेलेंगे और रिलैक्स करेंगे. आज हम जागेंगे, लेकिन कल हम नहीं जाग पाए थे तो आज हम पक्का से जागेंगे. पर भी जाना है, आपने क्रोजनेस नहीं देखा अभी तक. इट्स अ व्यू पॉइंट विच इज ओनली ऑन दिस मचान दैट यू कैन सी पूरा 360 डिग्रीज ऑफ द वेस्टर्न घाट. तो थोड़ा बारिश रुकेगा फिर जाते हैं वहाँ पे. टुडे वी ट्रेनिंग इन द एक्वा शेन. इतने सारे कपड़े मैं लाई थी बट नॉट वेयरिंग एनीथिंग. कैसा लग रहा है? एक्चुअली मैं इजी पजल सॉल्व नहीं करता. ओह, लास्ट टाइम पास करने के लिए कुछ था नहीं. जो पजल सॉल्व करने को कुमार को इतना प्राउड फील हो रहा था वो ये है कि ऐसे बॉक्स बनाना है, आठ
डिजिट्स के लिए, और इसमें 2 से लेके 9 तक के नंबर्स आपको फिट करने हैं, जिधर कोई भी कॉन्सिक्यूटिव नंबर बाजू में नहीं आना चाहिए, लाइक 2 और 3 बाजू बाजू में नहीं होना चाहिए, मतलब वो बॉक्स एक दूसरे को क्रॉस नहीं होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल ये वाला जो है उसमें 8 और 9 बाजू में आ रहा है, इसमें 5 और 6 बाजू में आ रहा है, तो इसलिए ये दोनों गलत हो गए। अभी इधर 2 आया तो 3 इधर इधर और इधर इधर नहीं आ सकता, तो अगर 3 इधर डाल दिया तो अब 4 इधर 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 नहीं डाल सकते। वैसे यू हैव टू फिट ऑल द नंबर्स फ्रॉम 2 to 9। ट्राई करना, तो नेक्स्ट व्लॉग जब भी आएगा तब इसका आंसर आपको मिलेगा। बट इसका कल्प्रिट है ये, सबको ऐसे पजल दे दे के बिजी कर देती है, पर शादी के टाइम पे भी काफी हेल्प हो गया था, सब बच्चे बिजी हो गए थे। अब हम सब सीक्वेंस खेल रहे हैं, अंकल अभी तक पजल सॉल्व कर रहे थे, फाइनली पेन खत्म हो गई। फाइनली आफ्टर अ लॉट ऑफ ट्राइज हम एक गेम जीत गए। बट अब हम जा रहे हैं क्रोज नेस्ट, विच इज द व्यू पॉइंट, जो पूरा यहाँ से होते हुए जाता है। दिस इज द लॉफ्ट रूम। आई हैव गॉट अ वेरी बैड शू बाइट, मैं क्रॉक्स नहीं पहन पाई, मेरी बैंडेड निकल गई। लुक वेट लुक एंड वी स्टिल नॉट देयर, आ जाना है ऊपर। Just where it was needed, gleaming black as night, cloistered in injustice, dead in the eye of time. Nobody is losing. This was the crow's nest. The sun is still setting, but we're going down because we want to go back before it gets dark. Warna hum utar nahi payenge na, lights nahi hai. So let's go down and then let's see what to do for the evening. बहुत मुश्किल के बाद सबको मना लिया है गेम खेलने, सबको मतलब मेरे पापा को, और हम अभी मिंडी कोर्ट खेलेंगे। जरा रूल बताओ। दस्ती बचानी है। दस्ती बचानी है? दस्ती लानी है। मतलब खुद के पास रखनी है। हाँ। नहीं, the one who collects 4 दस्ती कट्टी जो काट wins the game. Calling it a day. Everybody going. सुबह मिलते हैं। कपड़े पहने हो सोना दुपट्टा। गुड मॉर्निंग, फाइनल थोड़े फ्यू आवर्स है और बहुत मीठी हवा आ रही है एंड हम ब्रेकफास्ट के लिए निकल रहे हैं, तो ब्रेकफास्ट में फिर बड़ी लाइन हो जाती है, तो वी वॉन्ट टू लीव एज फास्ट एज पॉसिबल, तो नहाना आके कर लेंगे। तो आई वॉन्टेड टू गेट अ फ्यू फाइनल पोलरॉइड्स बिफोर वी गो, तो आई एम गोइंग टू वेयर वन ऑफ माई फेवरेट ड्रेसेस, जो मुझे लगता है जंगल में काफी प्रिटी भी लगेगा, लाइक आई वॉज सेविंग इट फॉर द जंगल वाइब, आई वॉन्टेड टू वेयर इट इन दिस एनवायरमेंट, तो वो पहन लेती हूँ अभी, देन आके बाथ टब में एंजॉय करना। तो आई एम ट्राइंग टू फिनिश माई एंटायर पैकिंग राइट नाउ, ताकि आके आई डोंट हैव टू पैक, आई कैन बी इन द बाथ टब आराम से फॉर एटलीस्ट 15 मिनट्स, काफी हो जाएगा 15 मिनट तो मेरे लिए। ऑल चेंज्ड एंड रेडी, बस थोड़ी पैकिंग करनी है। ब्रेकफास्ट करके हो गया, नाउ फाइनली आई गो टू द बाथटब, एक बार नहाना था मेरे को बस। कोई है अंदर? ओहो, तो अभी निकल रहे हैं, आप बता लो पहले आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा? एक्सपीरियंस बहुत बहुत अच्छा रहा, काफी अच्छा लगा ग्रीनरी के बीच में रह के, वापस जाने का मन नहीं कर रहा है, मेरे को सीवियर बैक पेन था, इधर गायब हो गया था, अभी वापस शुरू हो रहा है क्योंकि जाना है इसके लिए, बट बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। अभी आप बता दो। मुझे सबसे ज्यादा अच्छा लगा कि मैं मेरी फैमिली के साथ आई। हाँ, आपको डर नहीं लगा? नहीं नहीं, बच्चे साथ में इसलिए नहीं डर रही, इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगा, बच्चों के साथ टाइम पास किया, घर पे तो क्या बच्चे इधर उधर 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 चले जाते हैं, यहाँ पे साथ में रहे। हाँ। तो बहुत अच्छा लगा। आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है? एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा, लेकिन मैंने रिया को बहुत मिस किया। हाँ। और उसके बगैर थोड़ा खाली खाली लगा, होप करता हूँ अगली बार रिया, अंकित, उसकी फैमिली, मम्मी पापा, हुनर और रिया सब आएंगे, और अपन ये फैमिली आएंगे सब आएंगे, तो एंजॉय किया उसको, और ज्यादा एंजॉय किया, बहुत मजा आया, और लगता है ट्रिप बहुत छोटा हो गया, अभी तो 2 दिन और ज्यादा रुकना चाहिए। हाँ। लेकिन मजबूरी है, काम पे जाना है, इसलिए। हाँ। जाना तो पड़ेगा ही। अब बता दो आपका एक्सपीरियंस क्या सुनना चाहते हो, सच या झूठ? सच। पक्का? हाँ। 50% 100% 100% कुछ नहीं, 26 जून था, मैडम का बर्थडे था, बोले कि चलो बाहर जाते हैं, तो दोनों फैमिली ने मिलकर प्लान बनाया, बाहर जाते हैं, सबका प्रेफर्ड लोकेशन था कि ग्रीनरी नेचर के साथ जाना, तो सबसे नियरेस्ट लोकेशन में हमको बेस्ट प्लेस ये लगा, वी केम ओवर हियर, वी हैड अ नाइस टाइम, पूरा मोबाइल वोबाइल सब बंद था, बिकॉज यू नो देयर इज नो नेटवर्क ओवर हियर, बाकी ग्रीनरी तो यू कैन फाइंड इट एवरीवेयर, सो इट्स गुड, बट स्टेइंग विदाउट टेक्नोलॉजी फॉर अ कपल ऑफ डेज वाज द मेन
and with the entire family. Yeah. बस I had a really good time because जो room हमने book करा वो इतना अच्छा था कि सब लोग एक दूसरे से connected थे और बहुत हमने enjoy किया. थोड़ा food का difficulty हुआ था in the beginning but then it was covered up in the breakfast and last dinner. तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया and yeah. I think I will come here again, but let's see when that happens. But now I'm gonna change again for the trip because जबरदस्ती मुझे change करवाया जा रहा है. And trip पे वापस जाते जाते भी थोड़ी मस्ती करेंगे. And we're going. We have fresh butta खाने रुके हैं. Sir is already getting busy with his work calls since we just got network. But ये व्यू देखो पॉन्ड एंड दिस इज द बुट्टा. तो खाने के लिए ब्रेसेस निकालने पड़ेंगे. अब तो मैं घर जाके पहनूंगी सीधा फिर. बट आई हैव बिकम कंफर्टेबल नाउ टू डू दिस. एंड वी आर ऑन आवर वे अगेन. वन मेजर ऑब्जर्वेशन आई मेड इज कि ब्रेसेस लगाने के पहले मैं बुट्टा खाने में बहुत स्ट्रगल करती थी क्योंकि मेरे दांत के बीच में इतने गैप्स होते थे कि कॉर्न का जो वो छिलका रहता ना वो फंस जाता था. एंड लाइक आई हैव इची गम्स फॉर एटलीस्ट टू डेज. अब वो फंस ही नहीं रहा है. इसे एक जगह से फंसा है वो भी इची गम्स नहीं दे रहा है. तो द ब्रेसेस आर डेफिनेटली शोइंग रिजल्ट्स ऑलरेडी एंड इट्स ओनली बिन 18-19 वीक्स. तो ओनली लग रहा है क्योंकि और लंबा रास्ता बाकी है. बट व्यू इज सो सीरीन. बैक होम आई हैव बिन क्वाइट एक्टिव दिस टाइम क्योंकि मैंने सारी अनपैकिंग टाइम पे कर ली है. आई हैव ओनली बिन एबल टू सॉर्ट आउट द क्लोथ्स जो धोने जो नहीं धोने. बाकी सारा मम्मी हैंडल कर रही है बिकॉज देयर इज अ लॉट ऑफ वर्क टू बी डन. थ्री डेज का छुट्टी कम्स अ लॉट ऑफ बैकलॉग. सो मॉम इज हैंडलिंग ऑल ऑफ दैट. बट आई वॉज एबल टू सॉर्ट एवरीथिंग आउट टूडे कि क्या कौन सा सामान कहाँ जाना है क्या होना है उसका. एंड यू हैव स्पॉइल्ड मी सो मच. बट आई एम नॉट like I don't feel guilty or bad this time because everything that you guys have sent is either handmade or it's stuff to be eaten and flowers like just things out of love. तो वो मेरे को बहुत वो मेरे को चलता है यार. वो आप करो वो चलेगा. बट नॉट स्पेंडिंग मनी ऑन एक्सपेंसिव थिंग्स. तो थैंक यू सो मच. लाइक आई वॉज जस्ट पोस्टिंग स्टोरीज तो मैंने आके सारा अनपैकिंग करा. लॉट ऑफ पेंडिंग वर्क फिनिश अ फ्यू मीटिंग्स एंड आई जस्ट फिनिश पोस्टिंग ऑल द स्टोरीज टू थैंक एवरी सिंगल पर्सन जिसने इतना मेहनत करा. तो मेरा पूरा टेबल भर गया है. लाइक लुक एट दिस. मानसी ने तो दो बार सारा सामान भेजा पता है. आई टेल यू द होल स्टोरी. वेट गोपाली एंड जानवी सेंट दिस ब्यूटिफुल बुके एंड दिस केक विच इज स्टिल इन मिंट कंडीशन. सो आई एम स्टिल गोइंग टू ईट द होल थिंग अप. एंड रिदल सेंट दिस ब्यूटिफुल पैकेज एंड दिस लिपस्टिक शेड इज टू डाई फॉर यार. सो मानसी सेंट ऑल दोज ब्राउनीज एंड गुडीज एंड आई हैड ऑलरेडी लेफ्ट. तो सारा सामान वापस गया एंड लिटरली व्हेन आई केम बैक शी ऑर्डर्ड अगेन. सो ऑल ऑफ लाइक थैंक यू मानसी. एंड yeah it's been very very heart touching. Another very emotional thing was emptying espresso and saying goodbye. I wanted to be part of it and then I'll tell you what's happening. Okay so I know you don't know the whole story yet. The shopping vlog is still yet to come but a little more insight on that is ki we have sold espresso and it's no longer with us now by the time you're watching this kyunki aaj 28 hai kal the car is going to go. So I'm very emotional. You'll find out more very very soon. I don't want to keep it from you but abhi thode procedures baki hai. So I want to tell you only when it's like done and locked in. But it's going yaar. Our little baby is going. It's our first ever car and it's going. It's crazy. It's honestly crazy. Itna sara diya yaar wo gaadi ne hame. But सब चीज़ का टाइम आता है. बट आई होप यू रियली एन्जॉयड वॉचिंग दिस वीडियो एंड आई होप यू एन्जॉयड बींग ऑन द ट्रिप विद अस टू सच मेनी मोर ट्रिप्स टुगेदर. दिस वॉज द बेस्ट ट्रिप आई एवर हैड. तो हाँ लास्ट वीडियो बस ये लास्ट वीडियो जिसको डिसलाइक मत देना है. इसके बाद चलेगा. इफ यू डोंट एन्जॉय कोई डिसलाइक बट इफ यू एन्जॉयड दिस वीडियो डू गिव इट अ थम्स अप एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल. आई विल सी यू इन अ ब्रांड न्यू वीडियो वेरी वेरी सून. Until then, goodbye!